और थोड़ा नज़दीक आ जाइए। दोस्तों नमस्कार। जैसे कि आप लोगों को हम में 4 लोग बैठे हुए हैं, दिख रहा होगा। मेरा नाम विशेष गुप्ता है, प्रॉपर रहने वाला भदोही डिस्ट्रिक्ट ममहर से बिलोंग करता हूँ। और इस समय मैं बैरा खास ज्ञानपुर के पास में आया हूँ। इसमें एक बाबूजी हमारे हैं, इनको खांसी की प्रॉब्लम थी और काफ़ी दिन से परेशान थे इसको लेकर। और एक हमारे भाई साहब हैं, आप इनके बेटे हैं, और इन्हीं के माध्यम से मुलाकात हुई है। सुजीत गुप्ता जी हैं इनके माध्यम से। और इनको अपना एक प्रोडक्ट है जिस पे हम लोग काम करते हैं, वो प्रोडक्ट दिखाएँ सभी। वो प्रोडक्ट देखिए कफ डाग है। ये एक बार अनजाने में मुलाकात हुई और इसी के माध्यम से इसको बताया गया कि बाबूजी को दीजिए। आज बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि बाबूजी को ये लगभग 3 फाइल यूज करते हुए हो गया और 1 महीने में बहुत ही गजब का रिज़ल्ट आया हुआ है। और हम चाहते हैं कि बाबूजी अपने बारे में बताएं कि क्या महसूस हो रहा है, क्या ठीक हुए। बाबूजी, आपको ये खाने के बाद आराम हुआ है? हाँ, आराम तो हुआ है। अब ठीक हैं आप? चलिए ठीक है भैया। ये प्रोडक्ट काम कर रहा है? कर रहा है। चलिए ठीक है। कब से समस्या थी आपको दादाजी? 2 साल से। 2 साल से समस्या थी। कितना आराम मिला कितने दिनों में? 90%। 90% रहा। अब क्या आप इस प्रोडक्ट के लिए क्या कहना चाहेंगे लोगों के लिए? बाबूजी, ये प्रोडक्ट आपको ठीक हुआ है, ये आप चाहते हैं कि और लोगों को जो परेशान हो। बलगम जो बनता है वो लोगों के लिए लाभदायक है। जी जी। तो ठीक है दोस्तों, इसी के साथ में मैं अपने बातों को समाप्त करता हूँ। देन आप लोगों को फिर से कहना चाहता हूँ कि एफिलिएट एक ब्रांड कंपनी है जिसमें आप जितने भी यहाँ पे प्रोडक्ट हैं कहीं ना कहीं 100% लोगों को रिजल्ट देता है। और एक रिज़ल्ट आपके सामने बैरा खास से आया हुआ है। ठीक है, नमस्कार।